हेलो गाइस, आपके लिए मैं फिर न्यू रेसिपी ले आई हूँ चिकन पॉपकॉर्न की। इसमें हम चिली फ्लेक्स डालेंगे, नमक डालेंगे, धनिया पाउडर, हल्दी, गरम मसाला और थोड़ी सी रेड चिली पाउडर। इसमें हम चिकन को कोट करेंगे और अच्छे से कोट करना। और पानी बिल्कुल नहीं चाहिए, हमें क्रंची चाहिए चिकन, तो हम थोड़ा थोड़ा करेंगे। ये हमने थोड़ा सा तेल गरम कर लिया है, इसमें हम इसे बिल्कुल फ्राई कर लेंगे जब तक ये ऐसे गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और बस ये हमारे चिकन पकौड़े बन चुके हैं। सर्व करिए मेयोनीज के साथ और खाइए। एंजॉय।